السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك. وقال جل وعلا في مقام آخر، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اسلامی بھائیو اور بہنوں، معزز ناظرین، سامعین، سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پانچویں ملاقات میں آپ تمام کا استقبال ہے. یہ ہمارے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ، آپ کی بہترین زندگی اور آپ کی خوبصورت شخصیت کا مطالعہ کر رہے ہیں، آپ کی زندگی کے بارے میں جان رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی ہم کوشش کر رہے ہیں. ہم خوش نصیب ہیں اس اعتبار سے کہ ہم تذکرہ بھی نبی کا کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی باتوں کی جانکاری بھی ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ زندگی کے باقی رہتے ہوئے اس پر عمل بھی کرنے کی کوشش کریں گے. اسلامی بھائیوں اور بہنوں، پچھلی ملاقات میں آپ کے سامنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے حوالے سے بہت ساری باتیں بیان کی گئی تھی، پیش کی گئی تھی، اور ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ ایک مرتبہ شام کے سفر پر گئے، اور وہاں پر ایک راہب سے ملاقات ہوئی جس کا نام بحیرہ تھا، جو بحیرہ کے لقب سے مشہور تھا. اس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کچھ ایسی صفات، کچھ ایسی خوبیاں، کچھ ایسی نشانیاں دیکھیں کہ جن کو دیکھ کر اسے یہ معلوم ہو گیا، بلکہ یقین ہو گیا کہ اس انسان کی بڑی شان ہونے والی ہے، اور یہ آگے چل کر اللہ کے نبی اور رسول بننے والے ہیں، اور یہی وہ پیغمبر ہیں، رسول ہیں، کہ جن کا تذکرہ آسمانی کتابوں کے اندر موجود ہے، انجیل میں، زبور میں اور تورات وغیرہ میں. ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی، اور پھر یہ بات بھی بیان کی گئی تھی کہ اس راہب نے ابو طالب کو یہ مشورہ دیا کہ اپنے بھتیجے کو آپ یہاں سے واپس بھیج دیجئے، کیونکہ آگے جائیں گے تو آگے یہودیوں کی بستی ہے، اور خطرہ ہے کہ یہودی آپ کے اس بھتیجے کو قتل کر دیں گے. اس لیے کہ یہودیوں کا یہ تصور تھا، ان کا یہ خیال تھا کہ جو نبی آنے والا ہے، جس نبی کی بشارت ہماری کتابوں میں ہمیں دی گئی ہے، وہ ہمارے قبیلے سے ہوگا، ہماری قوم کا ہوگا، وہ ہم میں سے ہوگا. اگر انہیں یہ معلوم ہو گیا کہ وہ مکہ کے اندر ہے، وہ قریش کا ایک فرد ہے، تو ایسی صورت میں وہ اس بچے کو قتل کر دیں گے. ابو طالب نے بحیرہ کا مشورہ قبول کیا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کم سن بھتیجے کو کچھ غلاموں کے ذریعے مکہ واپس بھیج دیا. یہاں تک ہماری گفتگو پہنچی تھی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 سال کے ہو چکے ہیں. قبل اس کے کی ہم اگلی اور کچھ باتیں بیان کریں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹین ایج کے تعلق سے، اور آپ کی نوجوانی اور جوانی کے تعلق سے کچھ باتیں میں آپ کے سامنے ذکر کروں، اس سے پہلے آئیے کچھ مزید باتیں جان لیتے ہیں. پہلی بات اس حوالے سے یہ کہ جو ابھی تک باتیں بیان کی گئیں، ان باتوں کا تعلق پچھلی باتوں سے بھی ہے، اور آگے جو باتیں آئیں گی ان باتوں سے بھی ابھی جو میں بات بتانے جا رہا ہوں اس کا تعلق ہے. سب سے پہلی بات وہ یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری اور باطنی تمام تر خوبیوں سے مکمل
आपके अंदर वो सारी खूबियाँ, सारे कमालात, सारे औसाफ मौजूद थे और हर किस्म की खूबियाँ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मौजूद थी। किसी भी किस्म की कोई कमी नहीं, किसी किस्म का कोई मसला नहीं, किसी किस्म की कोई ख़राबी नहीं, कोई नक्स नहीं, किसी तरह की न ज़ाहिरी ख़राबी न बातिनी ख़राबी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हिसाब से कामिल थे, मुकम्मल थे। आपकी शख्सियत हमाजहत थी, ऐसा नहीं था कि कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पर एतराज़ कर सकता हो। वो चाहे आप बचपन से लेकर नौजवानी तक, जवानी तक, नबी बनाए जाने से पहले तक और नबी बनाए जाने के बाद तक मुकम्मल सीरत, मुकम्मल ज़िंदगी आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देख लें तो आपको कहीं भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैरेक्टर पर, आपकी सीरत पर, आपके किरदार पर किसी किस्म का कोई काला धब्बा, कोई दाग नज़र नहीं आएगा। इसलिए कि आगे चलकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनना था, रसूल बनना था, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें खातिमुन नबीयीन, खातिमुल मुरसलीन बनाने वाला था। इसलिए जाहिर है कि अगर ऐसी शख्सियत पर कोई दाग होगा, उसके अंदर कोई कमी होगी तो लोग ऐसी शख्सियत की बात को कबूल नहीं करेंगे। इसलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हिसाब से कामिल थे, मुकम्मल थे। आपके अंदर तमाम किस्म की खूबियाँ मौजूद थीं। जैसा कि इस ताल्लुक़ से बातें मज़ीद इंशाअल्लाह आती रहेंगी कि नबी बनाए जाने से पहले भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी किस्म की कोई गलती नहीं की, कोई गुनाह नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से कभी भी कोई गुनाह का काम सरजद नहीं हुआ, चाहे वो नबी बनाए जाने से पहले का दौर ही क्यों ना हो। दूसरी बात इस हवाले से वो ये कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसब व नसब, ख़ानदान, कुंबा, कबीला के एतबार से सबसे आला नसब वाले थे, सबसे आला ख़ानदान वाले थे। जैसा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हदीस के अंदर इस बात का तज़किरा किया है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे सबसे बेहतरीन कबीले से मुंतखब किया है, सबसे बेहतरीन ख़ानदान से मुंतखब किया है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आला ख़ानदान का एक फ़र्द थे, एक हिस्सा थे। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि किसी आला ख़ानदान का होने की वजह से आपको कोई मकाम मिल जाएगा, आप जन्नत के अंदर चले जाएंगे। देखिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आला ख़ानदान के थे, आप नबी बन गए, रसूल बन गए, इसलिए ख़ानदान का भी फ़ायदा है और रसूल और नबी बनने का भी फ़ायदा है। इसी तरीके से आपके बहुत सारे अपने रिश्तेदार, चाहे वो आपकी बेटियाँ हों, चाहे वो आपकी बीवियाँ हों, चाहे वो आपके और अपने ख़ानदान के दीगर रिश्तेदार हों, जो लोग ईमान लाए तो आला ख़ानदान के होने का फ़ायदा उनको होगा। लेकिन जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान का गर्चे रहा हो लेकिन अगर वो ईमान नहीं लाया तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान का होने से उसे कोई फ़ायदा नहीं होगा, गर्चे वो सबसे आला ख़ानदान का हिस्सा है। अबू लहब है आपके सामने, अबू लहब की मिसाल है, आपका अपना सगा चचा है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर खुश होकर अपनी लौड़ी को आज़ाद कर दे रहा है। आपका अपना सगा चचा, अपने ख़ानदान का सबसे आला हसब व नसब रखने वाला, लेकिन ईमान नहीं लाया, अल्लाह ने कह दिया तब्बत यदा अभी लहब व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ذات لهب व امرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد। ये अबू लहब का अंजाम है। तो किसी आला ख़ानदान का होने से आपको कभी कोई फ़ायदा नहीं होगा जब तक कि आप उसके साथ साथ ईमान वाले ना बन जाएं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हैं, रसूल हैं, पैगंबर हैं, अल्लाह के हबीब हैं, पूरी कायनात के इंसानों के सरदार हैं, तमाम नबियों के सरदार हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आला ख़ानदान के हैं। क्यों? इसलिए कि कहीं ऐसा ना हो कि बाद में चलकर कोई आपके ख़ानदान पर एतराज़ कर दे कि अरे ये तो फला कबीले का है जिसकी कोई औकात नहीं है, ये मुँह और मसूर की दाल, अपने आप को नबी कहता है, अपने आप को रसूल कहता है, सबसे आला ख़ानदान कि एक इंसान को अल्लाह ने नबी बनाया, रसूल बनाया ताकि किसी को एतराज़ करने का मौका न मिल सके कि ये आया है और नबूवत का दावा कर रहा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आला हसब व नसब ख़ानदान का एक हिस्सा थे, एक फ़र्द थे, हसब व नसब के एतबार से आप सबसे आला थे।
इसी तरीके से इस्लामी भाइयों और बहनों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की एक और अहम बात, आपकी ज़िंदगी का एक अहम पॉइंट जो है वो ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी। देखें, अभी पैदा नहीं हुए हैं, वालिद का इंतकाल हो गया, 6 साल की उम्र हुई, वालिदा भी इस दुनिया से चली गई, 8 साल के हुए, दादा का भी इंतकाल हो गया। दादा की बात आप एक तरफ रख दें, लेकिन माँ और बाप दोनों से महरूम कर दिए गए, दोनों आपकी ज़िंदगी से चले गए, अल्लाह ने उन्हें अपने पास बुला लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से ही यतीम हैं। क्या पता चलता है? ये इस बात का इशारा है कि यतीमी ये शर्म का, आर का, किसी जिल्लत और रुसवाई का ये सबब नहीं है। यतीमी बाईस आर नहीं है, यह आर का सबब नहीं है कि आप किसी को कहें कि अरे ये तो यतीम है, उसे आर दिलाएं, उसे बुरा लगे। ये यतीमी बाईस आर नहीं है। अगर यतीमी बाईस आर होती, शर्म वाली चीज होती, तो अल्लाह अपने प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी यतीम पैदा नहीं करता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ का इतनी जल्दी इंतकाल ना होता। कायनात की सबसे आला शख्सियत, सबसे बरगुजीदा हस्ती, सबसे प्यारे, सबसे निराले इंसान, तमाम इंसानों के सरदार अगर यतीम पैदा हो रहे हैं, तो ये उन तमाम यतीमों के लिए ये फख्र की बात है, ये शर्फ की बात है। उन्हें सोचना चाहिए, उन्हें गौर करना चाहिए, उन्हें मायूसी के दलदल से अपने आप को निकाल कर इस रास्ते पर लाना चाहिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हो रहे हैं, यतीम हैं बाप की तरफ से, 6 साल के हुए, माँ का भी इंतकाल हो गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से बिन माँ के हैं, बिन बाप के हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी बिना माँ और बाप के चल रही है। आप देखें उससे भी एक और बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम हैं, यतीम पैदा हुए, वजह क्या है? इसलिए कि जो बच्चा माँ बाप के साये में परवान चढ़ता है, पलता है, बढ़ता है, उसकी नशोनुमा होती है, तो उसके नाजो नखरे उठाए जाते हैं। वो अपना काम बहुत सारे खुद नहीं करता, 5 साल 6 साल 7 साल 8 साल 10 साल का भी हो गया है तो माँ बाप उसके नखरे बर्दाश्त करते हैं, उससे मोहब्बत करते हैं, खाना उसको खिलाते हैं, उसे कपड़े पहनाते हैं, उसे नहलाते हैं, धुलाते हैं, उससे प्यार करते हैं, उसकी ज़िद को बर्दाश्त करते हैं, उसके लिए बहुत सारी चीज़ें मुहैया करते हैं, जमा करते हैं। वो अपना काम खुद से एक लंबी मुद्दत तक नहीं कर पाता है। लेकिन जो बच्चा यतीम हो, जो बच्चा बिन माँ बाप के हो, वो बच्चा अपना काम खुद करता है, वो नहाता खुद है, कपड़े खुद पहनता है, वो खाना खुद खाता है, वो ज़्यादा नखरे वाला नहीं होता, ज़्यादा ज़िद वाला नहीं होता, उसके मिजाज में तुरशरोई नहीं होती, उसके मिजाज में किसी तरह की ऐसी बात नहीं होती कि जिसकी वजह से सामने वाले को ये लगे कि हाँ ये तो बड़े नखरे वाला है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम पैदा हुए, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीम पैदा करना ये बतला रहा है कि यतीमी बाईस आर नहीं है, यतीमी किसी भी किस्म की कमी का या नक्स का ये बाईस नहीं है कि आप उसे आर दिलाएं, उसे शर्म दिलाएं। देखें, बाप नहीं है, ठीक है, एक महरूमी है, माँ का इंतकाल हो गया, एक महरूमी है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप उसे उसकी ज़ात के, उसकी ज़िंदगी के ताल्लुक से उसे किसी भी किस्म की फ़िक्र में, परेशानी में या किसी भी इस तरह की सिचुएशन में मुब्तला करें। दूसरी बात इसी यतीमी के हवाले से, और वो ये कि बचपन ही से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तरबियत में रहे, अल्लाह की तरबियत में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से रहे, और हर कदम पर अल्लाह ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की। इसीलिए आप पूरी तारीख उठा लें, सीरत की कोई भी किताब उठा लें, किसी भी किताब के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर लिखे जाने वाली तमाम तर किताबों में और इन उन किताबों के तमाम तर अल्फाज में, जुमलों में, हरूफ में, कहीं भी आपको एक सिंगल हर्फ, एक सिंगल वर्ड, एक सिंगल सेंटेंस आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो सेंटेंस ये बताता हो कि इस बंदे के अंदर फला बुराई थी, इस बंदे के अंदर फला खराबी थी, इस बंदे के अंदर फला किस्म का ऐब था, इस बंदे के अंदर फला किस्म की ऐसी गलत चीज़ थी, और इसके फला गलत चीज़ के अंदर ये इंसान, ये शख्स और ये बंदा मुलव्विस था। ऐसी कोई भी एक बात, एक मामूली सी बात
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत आपके किरदार के ताल्लुक से नहीं कही जा सकती। क्यों? इसलिए कि बचपन ही से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तरबियत में रहे, बाप नहीं है, माँ नहीं है, दादा का इंतकाल हो चुका है, अबू तालिब की वालद कर रहे हैं, अबू तालिब आपकी देख रेख कर रहे हैं, लेकिन आसमान वाला अपने इस होने वाले पैगम्बर की हिफाजत कर रहा है और आपको हर किस्म की बुराइयों से और खराबियों से बचा रहा है। इसी तरीके से यतीमी ये खुद एतमादी से लबरेज होती है। एक यतीम बच्चा सेल्फ कॉन्फिडेंस उसके अंदर ज़्यादा होती है उस बच्चे के मुकाबले में जिसके माँ बाप जिंदा हों। आप खुद तसव्वुर कर लें, खुद अंदाज़ा कर लें, अपने समाज का, अपने मुआशरे का जायज़ा ले लें कि एक यतीम बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल क्या होता है और एक उस बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल क्या होता है जो बच्चा माँ बाप के साये में ज़िंदगी गुजार रहा होता है। तो मेरे भाइयों, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी है। आगे चलकर बहुत सारी बातें ऐसी होने वाली थी कि जिनके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये खुसूसी करम शामिल रहा कि इस यतीमी का फ़ायदा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुआ। माँ बाप से महरूम है, एक बज़ाहिर नुकसान नज़र आ रहा है, लेकिन वअसा अन तकरहू शैअन वहुवा खैरुल लकुम। हमें जो चीज़ कभी कभी बुरी नज़र आती है, हमें बुरी लगती है और हमें यह लगता है कि यह तो बड़ी अजीब चीज़ है, वहुवा खैरुल लकुम, तुम्हें नहीं पता कि जो चीज़ तुम्हें बुरी लग रही है वही आगे चल कर तुम्हारे काम आने वाली है और उसमें तुम्हारे लिए खैर है, उसमें तुम्हारे लिए भलाई है। इसी तरीके से एक और बात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हवाले से, वो ये कि आपके साथ वाक़िए शक़े सदर हुआ आपकी ज़िंदगी में। अभी आप 4-5 साल के हैं, जो पूरा वाक़िया आपको बताया गया, आपके साथ एक मौजज़ा हो रहा है, एक मौजज़ा हो रहा है, जो मौजज़ा ये बतला रहा है कि आगे चलकर इस बच्चे की बड़ी शान होने वाली है, ये बच्चा बड़ा बहुत होनहार होने वाला है, इस बच्चे की अज़मत व मर्तबत होने वाली है, वो वाक़िया वो मुअज्जिज़ा ये बतला रहा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शक़ सदर का वाकया पेश आया, आपके सीने को चाक किया गया, जिब्रील आए, उन्होंने चाक किया, दिल निकाला, उसमें से शैतान वाला हिस्सा निकाल कर बाहर फेंक दिया, दिल को जमजम के पानी से सोने की तश्तरी में रखकर धोया और उसे वापस लगा दिया। जिंदगी का हयात इंसानी का ये पहला ऑपरेशन था जो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह के हुक्म से अंजाम पाया। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिकमत थी, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का काम था, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का फ़ैसला था। क्यों? इसलिए कि अभी आप बच्चे थे, 4 साल के थे, आगे चलकर आपको बहुत सारी जिम्मेदारियाँ निभानी थी, कौम का एक बड़ा इंसान बनना था, लोगों का लीडर बनना था, बल्कि एक पूरी उम्मत का कायद, एक पूरी उम्मत का कमांडर, एक पूरी उम्मत के लिए उस्वा और नमूना बनकर आपको सामने आना था। इसलिए शैतान के उस हिस्से को आपके दिल से निकाल कर फेंक दिया गया कि जो हिस्सा इंसान को या इंसानी दिल को शैतानी रास्ते पर लेकर जाने की कोशिश करता है। यह वाकया प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पेश आया और उस जमाने में पेश आया कि जिस जमाने में कोई भी इस किस्म के ऑपरेशन का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। 1400 साल पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये मामला किया। ये इसलिए हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, क्यों? इसलिए कि आगे चलकर आपको इस टाइप की बहुत सारी जिम्मेदारियां निभानी थी कि जहां कदम कदम पर शैतान बसते हैं, जहां कदम कदम पर आपका रास्ता रोकने वाले हैं, जहां कदम कदम पर शैतानी हथकंडे, शैतानी चालें हैं। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि हर इंसान के साथ जिन होता है, यानी शैतान होता है, उसको बहकाता है, उसको गुमराह करने की कोशिश करता है। साहबा ने पूछा, आपके साथ भी है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, हाँ मेरे साथ भी है, लेकिन अल्लाह ने मेरी मदद कर दी है उसके खिलाफ, वो मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ये शक सदर हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को कायनात के सबसे मुबारक पानी से धोकर पाक कर दिया गया और उससे शैतानी हिस्सा निकाल कर बाहर फेंक दिया गया। इसी तरीके से मेरे भाई और बुजुर्गों, जो पिछली बात आपके सामने बयान की गई थी, पेश की गई थी, वो ये कि बुहैरा राहिब ने सिफात और खूबियां देखी थी आपके अंदर, और इससे पहले भी पहली मुलाकात में आपके सामने इस बात का तस्करा किया गया था कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अंबियाए किराम ने दुआएं की हैं, आपका तस्करा पहली आसमानी किताबों में मौजूद हैं, और उन्हीं तस्करात को, उन्हीं बातों को पढ़कर
वो बुहैरा राहिब ये जानता था कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका वादा किया गया है, जिनकी बशारत सुनाई गई हमारी किताबों में, हो ना हो वो यही है, क्योंकि उसने महर नबूवत भी देखा, महर नबूवत से पहचान लिया। और इस सिलसिले में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात और खूबियाँ तमाम तर आसमानी किताबों में जो पहली किताबें आ चुकी हैं उनके अंदर मौजूद थी। इसीलिए बाद में ऐसे वाकयात भी हुए कि लोगों ने आ आकर आपकी महर नबूवत को देखा, जो गोश्त का एक हिस्सा राउंड टाइप का जो आपके कंधे के पीछे और बगल के पास जो उभरा हुआ था वो महरे नबूवत था। वो नबूवत की एक निशानी थी, एक अलामत थी, जिसका तस्करा पहले आसमानी किताबों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किया है। और इस सिलसिले में सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वाकया बड़ा मशहूर है, जो इंशाअल्लाह आगे चलकर जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना जाएंगे तो उस मौके से आपको सुनाया जाएगा कि किस तरीके से हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस निशानी का शाहदा किया। और वो बहुत सारे मजाहिब, बहुत सारे अदियान धर्म को पढ़कर आए थे, सुनकर आए थे, उनके दरमियान रहकर आए थे, और उन्होंने आसमानी किताबों का मुताला किया था। उन्होंने राहिबों से, पोप वगैरह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत के ताल्लुक से सुन रखा था। उनको सारी सिफात, सारी खूबियां मालूम थी, जो आगे चलकर इंशाअल्लाह जिसका तस्करा आपके सामने किया जाएगा। आइए अब मजीद कुछ बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौजवानी और जवानी के ताल्लुक से आपके सामने पेश की जाएं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अहदे शबाब, आपने जवानी कैसे गुजारी, जवानी में आपके मामूलात क्या थे, आप कौन से काम किया करते थे, किस तरह की चीज़ों में आप मुलव्विस थे, किस टाइप की चीज़ें आप किया करते थे, क्या काम था आपका। इस सिलसिले में सबसे पहली बात जो बहुत सारी किताबों के अंदर, अहादीस के अंदर मौजूद है, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कहा है कि आप बचपन में उजरत के एवज़, कुछ रकम के एवज़, उसके बदले आप मक्का वालों की बकरियां चराया करते थे। और इससे पहले जब हलीमा सादिया के यहाँ थे, आप छोटे थे, वहाँ भी आप बच्चों के साथ जाते थे और बनू साद के घरानों की बकरियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चराया करते थे। ये बकरियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चराई हैं, बकरियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बल्कि कहा कि मुझसे पहले तमाम अंबिया ने बकरियाँ चराने का काम किया है। क्यों? इसलिए कि ये आगे चलकर आपको नबूवत की, रिसालत की जिम्मेदारी संभालना था, और आपके हाथ में पूरी कौम, पूरी उम्मत, एक जमात की बागडोर आने वाली थी। उनको कैसे लेकर चला जाए, किस किस टाइप के लोग आएंगे, किस किस तरह के लोग आएंगे, उनसे कैसे मिलना है, उनको कैसे बर्दाश्त करना है, उनके साथ किस तरीके का मुआमला करना है, ये सारी चीज़ें आपको सीखना था। आपकी ट्रेनिंग अल्लाह रब्बुल आलमीन कर रहा था, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ट्रेनर अल्लाह था, अल्लाह आपकी तरबियत कर रहा था, आपकी ट्रेनिंग कर रहा था, आपको सिखा रहा था, आपको बता रहा था। और उसी हिकमत के तहत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मक्का वालों की बकरियां चराई हैं, कुछ मामूली रकम के एवज आप मक्का वालों की बकरियां चराया करते थे, ताकि आपके अंदर तहम्मुल का मिजाज पैदा हो, आपके अंदर बर्दाश्त का मादा पैदा हो, आप सब्र वाले बन जाएं। इसलिए कि बकरियों को संभालना ये कोई मामूली काम नहीं है, और बकरियां भी बकरियों का एक रेवड़, एक दो बकरियां नहीं, एक दो बकरियां नहीं कि आपने रस्सी बांध रखा है लेकर चल रहे हैं, बकरियों का पूरा काफिला है, बकरियों का पूरा रेवड़ है। उनको संभालना, उनको देखना, उनको बर्दाश्त करना, उनके साथ सब्र वाला मामला करना, और उनको मुकम्मल अपनी निगहदाश्त में, अपनी निगरानी में रखना कि कहीं किसी के खेत में ना चले जाएं, किसी के गल्ले में ना चले जाएं, किसी के घर में ना चले जाएं, किसी दूसरे के चरागाह में ना घुस जाएं, और इनको कोई उठा कर लेकर ना चला जाए, कोई हमला ना कर दे, इनमें से कोई जख्मी है उसको देखा जाए, कोई परेशान है उसको देखा जाए, और इसी तरीके से कोई और मामला है तो ये सारे मामला देखे जाएं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लीडर, कमांडर, सिपहसालार, कायद, उस्वा, नमूना, सब कुछ बनना था आगे चलकर। इसीलिए अल्लाह ने तरबियत की, बकरियां आपने चराई, आपके अंदर तहम्मुल का मिजाज पैदा हुआ, बर्दाश्त का मादा पैदा हुआ, आपने सब्र को सीखा, आप सब्र के हथियार से अपने आप को आपने लैस किया, और आप इस कदर सब्र वाले हुए कि बाद में लोगों ने आपको मारा, आपको सताया, आपको परेशान किया, आपको गालियां दी, आपको बुरा भला कहा, आपके रास्ते में पत्थर डाले गए, आपको पत्थरों से मारा गया, आपके आप
आपके आपकी गर्दन पर सजदे की हालत में ऊंट की ओझड़ी डाली गई, कांटे बिछाए गए, अपनों ने बुरा कहा, गैरों ने बुरा कहा, अपने लोगों ने मारा, बाहर गए वहां भी मारे गए, सताए गए, परेशान किए गए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन तमाम तर हालात से गुजरना पड़ा। कभी तो कोई कहता है या मोहम्मद एदिल, ए मोहम्मद इंसाफ करो, कभी कोई कुछ कहता है, कभी कोई कुछ कहता है, कोई साहिर, कोई जादूगर, कोई काहिन, कोई पागल, कोई शायर, कोई मजनून, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहम्मुल बर्दाश्त से काम लिया। हालांकि आप चाहते दुआ कर देते, अल्लाह सारे लोगों को हलाक कर देता। आप ताइफ गए, ताइफ वालों ने मारा, फरिश्ता आया, कहता है कि ऑप्शन दीजिए, आप कहिए तो इनको दो पहाड़ों के दरमियान रखकर कुचल दिया जाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्दाश्त किया, सब्र के जरिए आपने कहा नहीं नहीं, मुझे उम्मीद है कि ये नहीं तो इनकी आने वाली नस्लें जरूर ईमान लाएंगी। अल्लाहुम्मा हदी कौमी फइन्नहुम ला यालमून, ऐ अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे, इन्हें नहीं पता कि मैं कौन हूँ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने सिखाया तहम्मुल बर्दाश्त और सब्र का मादा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर पैदा हुआ। कैसे? आपने बकरियां चराई थी, आपने बकरियों को चराया था, वहां से आपको तालीम मिली, वहां से आपको सीख मिली कि बकरियां यहां वहां जा रही हैं, आप उनको संभाल रहे हैं। ऐसे ही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को संभाला, उनकी तरबियत की, देख रेख किया, उन्हें शिर्क में पड़ने से बचाया, उन्हें कुफ्र में पड़ने से बचाया, उन्हें किसी गैर के आस्थाने पर, किसी गैर के दर पर जाने से बचाया, उन्हें सिर्फ अल्लाह के साथ जोड़ दिया, उन्हें अपनी बातों के साथ जोड़ दिया, उन्हें सिर्फ अपनी चरागाह में, अपनी चरागाह में, अपने हुदूद में, अपने इलाके में रहने की तलकीन की, दूसरों के हुदूद, दूसरों के इलाके में जाने से रोक दिया और कहा अपनी हिफाजत करो, अपने आप को देखो, अपनी ज़िंदगी देखो और रब की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सारा मामला किया इसलिए कि बचपन से ही इसी माहौल में, इसी तरीके पर आपकी ट्रेनिंग हो रही थी और आइंदा ये ट्रेनिंग आपके काम आने वाली थी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशगूलियात थी कि आप उजरत के एवज आप मक्का वालों की बकरियां चराया करते थे। इसी तरीके से आप देखें कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा के साथ तिजारत पर जाया करते थे। जब उम्र बड़ी और 15 साल, 16 साल, 18 साल के हुए तो आप तिजारत की खातिर अपने चचा के साथ जाया करते थे। 15 साल के जब हुए थे तो आपके अपने इलाके में एक जंग पेश आई जिसे जंगे फुजार कहा जाता है, जिसे जंगे फुजार कहा जाता है। ये जंग दो लोगों के दरमियान हुई, कुरैश और उनके साथ बनू किनाना और कैस और ऐलान। कुरैश बनू किनाना और कैस ऐलान के दरमियान ये जंग हुई। कुरैश की तरफ से इनका कमांडर हर्ब बिन उमैया था, क्योंकि वो उम्र में, शरफ में, खानदान में और दीगर चीज़ों में लोगों से मुमताज था। लड़ाई शुरू हुई, शुरू शुरू में कैस ऐलान का पलड़ा भारी हुआ, वो जीत रहे थे और कुरैश और बनू किनाना हार रहे थे, उनकी शिकस्त हो रही थी। लेकिन दोपहर होते होते दूसरा पहर जब शुरू हुआ तो कुरैश और बनू किनाना ये कैस ऐलान पर भारी पड़ गए और कुरैश और बनू किनाना की जीत हो गई। इसे हर्ब फुजार या जंगे फुजार कहा जाता है। क्यों? इसलिए कि इस जंग में हरम और हराम महीने दोनों की हुरमत को पामाल किया गया था। हुदूद हरम में, जो हरम का इलाका है उसी के हुदूद में ये लड़ाई हुई, ये जंग हुई और हराम महीने के अंदर हुई, तो इन दोनों की हुरमत को पामाल किया गया था, इसीलिए इसे जंगे फुजार कहा जाता है। और इस जंग में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शरीक थे। आपकी ज़िंदगी की ये पहली जंग थी जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीक रहे और शरीक ऐसे रहे कि आप अपने चचाओं को तीर उठा उठा कर देते थे। आपके कई एक चचा थे, उनको उठा कर आप तीर देते थे और वो तीर कमान में डालकर उसका इस्तेमाल करते थे। तो ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली शिरकत थी किसी जंग के अंदर। इसी तरीके से इस जंग के बाद एक हुरमत वाले बहीन यानी ज़िलक़ादा में कुछ कबाइल की मीटिंग हुई जिसके अंदर बनू हाशिम, बनू मुत्तलिब और इसी तरीके से बनू असद बिन अब्दुल उज़्ज़ा, बनू जोहरा बिन किलाब और बनू तैम बिन मुर्रा वगैरह, कई एक कबाइल ने मीटिंग की।
ये मीटिंग कहाँ हुई? अब्दुल्ला बिन जुदान तैमी के मकान में, क्योंकि वो आला ख़ानदान का था और बज़ाहिर लोगों की खबरगीरी करना, लोगों की देख रेख करना, यतीमों के काम आना, बेवाओं का सहारा बनना, खिदमत खल्क, सोशल वर्क बहुत ज़्यादा किया करता था, तो उसकी इज्जत थी। उसके घर में मीटिंग हुई और मीटिंग किस बात पर हुई? तमाम कबाइल ने आपस में ये अहदो पैमान किया, वादा किया, एग्रीमेंट हुआ कि जो भी मजलूम है तमाम कबाइल उस मजलूम की मदद करेंगे और जालिम से उसका हक दिलाएंगे, चाहे वो मजलूम मक्का का रहने वाला हो या किसी और इलाके का, किसी और दियार का रहने वाला हो। ये एग्रीमेंट हो गया, ये अहदो मीसाक, अहदो पैमान मुकम्मल हो गया, तमाम कबाइल वाले इस पर राजी हो गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसके अंदर शरीक थे, चूंकि बनू हाशिम भी थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शरीक थे और आपको ये अहदो पैमान, जिसे हिल्फुल फजूल कहा जाता है, इतना पसंद आया, इतना पसंद आया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी और रसूल बनाए गए तो आपने किसी मौके से कहा था, किसी मौके से आपने कहा कि मैं अब्दुल्ला बिन जुदान के मकान में एक ऐसे मुआहदे में शरीक हुआ कि मुझे उस मुआहदे के मुकाबले में सुर्ख ऊंट भी पसंद नहीं है, और अगर आज भी दौरे इस्लाम में भी मुझे उसकी तरफ बुलाया जाए तो मैं उस दावत पर लब्बैक कहूंगा। यानी मजलूम की मदद करना, किसी सताए हुए की देखभाल करना और जालिम से मजलूम का हक दिलाना, ये बहुत बड़ी बात है कि जिसके अंदर, जिसके ताल्लुक से तमाम कबाइल ने अहदो मिसाक किया और तमाम कबाइल ने आपस में ये वादा किया कि हम मजलूम की मदद करेंगे और जालिम से उसका हक दिलाएंगे। इससे इसकी जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि एक आदमी का हक मार लिया था आस बिन वायल ने, सामान खरीद लिया, पैसा नहीं दिया, उसने गुहार लगाई, वो गया पहाड़ पर खड़े होकर उसने ऐलान किया अपनी मजलूमियत का, रोना रोया, चुनांचा तमाम लोग जमा हुए और जुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब यानी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोशिश से उस बेयारो मददगार शख्स की मदद की गई और आस बिन वाइल से उसका हक दिलाया गया और बाद में यही वाकया इस अहदो पैमान का सबब बना कि तमाम कबाइल ने आपस में ये इत्तेहाद कर लिया इस बात पर, ये अहदो पैमान कर लिया कि हम मजलूमों की मदद करेंगे, जालिम से हक दिलाएंगे, चाहे वो मजलूम मक्का का हो या मक्का के बाहर किसी और इलाके, किसी और दियार का हो। इसी तरीके से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत की गरज से जाते थे, बल्कि पूरा मक्का ही तिजारत के लिए अलग अलग इलाकों में निकला करता था, अलग अलग इलाकों में निकला करता था। मक्का के अंदर एक मुअज्जज घराने की खातून थी, खदीजा जिनका नाम था। उन्होंने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से बातें सुनी, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक प्रपोजल रखा कि आप मेरा सामान तिजारत के लिए लेकर जाएं और जो फायदा होगा, मुनाफा होगा, जितना मैं दूसरों को देती हूं उससे ज्यादा आपको दूंगी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी हो गए, इसलिए कि बिजनेसमैन खातून थी, तिजारत करती थी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। चुनांचा राजी हो गए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का सामान तिजारत का वो मुल्क शाम की तरफ ले जाने के लिए रजामंद हो गए। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने गुलाम मैसरा को भी आपके साथ कर दिया। वापस आए तिजारत से, मुनाफा पहले से कहीं ज्यादा हुआ, बरकत हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ले जाने से हजरत खदीजा को कई गुना ज्यादा मुनाफा हुआ और मजीद उस पर यह कि मैसरा ने भी खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के सामने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ, तौसीफ, अमानतदारी, सच्चाई, सिद्क व सफा और बहुत सारी चीज़ों का तस्करा किया और रास्ते में जो आपका अखलाक देखा, आपका किरदार देखा, वो सारी खूबियाँ, वो सारी चीज़ें हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सामने पेश कर दिया। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से ये सारी बातें सुनी तो उन्हें लगा कि मेरी मुराद मिल गई है, मेरी मुराद मुझे मिल गई है। इससे पहले कई एक लोगों ने खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को शादी की पेशकश की, उनकी शादी हो चुकी थी लेकिन शौहर का इंतकाल हो चुका था। कई सारे लोगों ने, बड़े बड़े ख़ानदान के लोगों ने शादी की पेशकश की लेकिन उन्होंने कबूल नहीं किया था। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक
और ये बरकत और ये सारी चीजें उन्होंने देखी और आपके किरदार के बारे में अपने गुलाम मैसरा के जरिए सुना, तो उन्होंने अपनी सहेली नफीसा बिनते मुनब्बह के सामने तस्करा किया कि ये मुझे बहुत भले मालूम होते हैं, इनके साथ मैं निकाह करना चाहती हूँ। चुनांचा नफीसा बिनते मुनब्बह अपनी सहेली के सामने तस्करा किया और सहेली ने जाकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का ये प्रपोजल रखा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी हुए, अबू तालिब को पता चला, चचाओं को बताया, तमाम लोग राजी हुए। इस तरीके से ये जो पैगाम निकाह हुआ था, ये पैगाम निकाह अब ईजाब कबूल की तरफ आ रहा है। ये मुल्क शाम से वापसी के 2 महीने के बाद की बात है, 2 महीने की बात है जब दोनों तरफ से फाइनल हो गया, पैगाम कबूल कर लिया गया, शादी का दिन आया, निकाह का दिन हुआ और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा से हो गया और महर जो था वो 20 ऊंट महर रखा गया। और उस वक्त प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल की थी और हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र मुबारक 40 साल थी, बल्कि जबकि बाज़ कौल के मुताबिक 28 साल और बाज़ कौल के मुताबिक 25 साल थी। कई तरह की बातें हैं, 40 मारूफ व मशहूर है, लेकिन आप पूरी चीज़ें परखेंगे, सारी चीज़ों का अंदाज़ा करेंगे, तमाम रिवायतें तमाम तुरुख देखेंगे, तो आपको कहीं ना कहीं ये मिलेगा कि इसके अंदर कुछ ना कुछ मसला है। 40 साल की उम्र बहरहाल खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की नहीं थी कि जिसका तस्करा अक्सर सीरत निगारों ने किया है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हुई। हज़रत खदीजा नसब के लिहाज से, समझ बूझ के लिहाज से, अक्लमंदी के लिहाज से, हर एतबार से उस इलाके और उस माहौल की एक बेहतरीन खातून थी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी शादी हुई और ये पहली खातून थी जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़्द में आई, और ये वो पहली खातून भी हैं कि जिनके रहते हुए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी शादी नहीं की और आपने किसी और औरत को अपनी ज़ौजियत में, अपने अक़्द में नहीं लिया। ये हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मकाम व मर्तबा है। मज़ीद इनके ताल्लुक से कुछ बातें इंशाअल्लाह हम अलग से ख़ास तौर से अजवाज मुतहरात का जब तस्करा आएगा आखिर में हम इंशाअल्लाह करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद मज़ीद क्या हुआ और किस तरीके से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी आगे बढ़ी और मज़ीद नबूवत से पहले आपने और क्या क्या किया, आपके और मामूलात क्या थे, आपके ताल्लुक से मज़ीद सीरत की किताबों में कौन सी बातें हैं, ये इंशाअल्लाह अगली मुलाकात में हम पढ़ेंगे और आपके ताल्लुक से मज़ीद कुछ बातें जानने की कोशिश करेंगे। रब्बुल आलमीन हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा पढ़ने और आपके बताए हुए तरीक़े के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे। जब तक दुनिया में ज़िंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर ज़िंदा रखे, खातिमा हो तो खातिमा बिलखैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।